हेलो स्टूडेंट्स, यू आर वेलकम इन माय ऑनलाइन टीचिंग क्लासेस। आप सबका मेरी ऑनलाइन टीचिंग क्लासेस में स्वागत है। मैं शीशपाल चौहान। आज मैं सभी विद्यार्थियों के लिए, सभी स्टूडेंट्स के लिए और टीचर्स के लिए फोनेटिक्स का एक टॉपिक लेके आया हूँ जो ईडी सफिक्स की साउंड के बारे में है। जब हम किसी भी वर्ब को पास्ट टेंस में ले जाते हैं, जब हम किसी वर्ब का पास्ट टेंस बनाते हैं तो मैक्सिमम ईडी लगाया जाता है। जैसे वर्क के बाद ईडी लगता है और टॉक के बाद ईडी लगता है। बहुत से ऐसे शब्द हैं। वांट के बाद ईडी लगता है, रेट के बाद, हेट के बाद डा लगता है, डी लगता है या ईडी लगता है। तो 3 तरह की साउंड्स प्रोड्यूस करता है ईडी। तो आज मैं इन तीनों साउंड्स के बारे में आपको बताऊंगा कि कहाँ पे कौन सी साउंड बोलनी है। आमतौर पे बच्चों को आपने सुना होगा, बहुत से स्टूडेंट्स को, जब वो पास्ट टेंस बोलते हैं किसी वर्ब का, जैसे वर्क है WORK, जब वो ईडी लगाते हैं तो वो क्या पढ़ते हैं? वो पढ़ते हैं वर्कड, वर्कड, ड बोलते हैं, वर्कड, कहीं तो वर्कड बोलते हैं। तो वर्ब्स में ऐसी साउंड जो एंडिंग साउंड्स होती हैं उनको देखना होता है कि वो डा बोला जाएगा या इड बोला जाएगा या फिर टा बोला जाएगा। तो 3 तरह की साउंड्स ईडी क्रिएट करता है जब हम सफिक्स के रूप में किसी वर्ब के साथ इसको ईडी को लगाते हैं एज ए सफिक्स। तो देयर आर 3 टाइप्स ऑफ साउंड्स क्रिएटेड बाय ईडी। तो फर्स्ट साउंड लेते हैं ईडी की जो इड क्रिएट करेगी। तो ऐसे में क्या होता है कि जो वर्ब्स या तो डा पे ख़त्म होते हो या टा पे ख़त्म होते हो तो वो इड साउंड बनती है। और ये वॉइस्ड साउंड है। वॉइस्ड साउंड ऐसी होती हैं जिनमें वोकल कॉर्ड हमारी वाइब्रेट करती है। जैसे आप डा बोलते हो, डा, तो यहाँ पे हाथ रखो, डा डा, विड, इड, तो यहाँ वोकल कॉर्ड में कंपन होता है, वो महसूस होता है। तो ये वॉइस्ड होती है। तो वॉइसलेस, जैसे टा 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 में कोई कंपन नहीं होता, चा वॉइस्ड है। यूजुअली सच वर्ब्स एंड अप विद ड और टा। आमतौर पे इस तरह के वर्ब्स टा या ड कॉन्सोनेंट साउंड्स पे खत्म होते हैं और द ई इज साइलेंट एट द एंड ऑफ द वर्ब। या कोई भी वर्ब है उसमें ई लास्ट में होगी और वो अपनी साउंड क्रिएट नहीं करती, तो वो एक ही साउंड देते हैं तो वो साइलेंट होती है। जैसे स्पेलिंग है रेट, RATE, तो रेटे नहीं कहते हम, रेटी नहीं कहते, तो रेट, ये ई साइलेंट है यहाँ पे, तो रेट पढ़ते हैं। FAD फेड पढ़ते हैं। HTE हेट, FATE हेट। तो जब आप इसको पास्ट बनाओगे रेट को तो ये रेटेड। तो सबसे पहले हम इड साउंड ले रहे हैं जब इड बोला जाता है। जैसे वांट है वांटेड, स्टार्ट है स्टार्टेड, ऐड है एडिड, नीड है नीडेड। तो आमतौर पे डा या टा पे ये वर्ब खत्म हो रहे थे। जैसे वांट है टा साउंड पे खत्म हो रहा था, स्टार्ट ये टा साउंड पे, ऐड डा साउंड पे। तो हमने जब ईडी लगाया तो ये वांटेड इड साउंड में चेंज हो गया। यूजुअली सच वर्ब्स एंड अप विद ड और टा, ये मैंने बता दिया आपको। और इज साइलेंट एट द एंड ऑफ द वर्ब रेट, फेड, हेट, फेट आफ्टर ड और टा। तो रेटेड, फेडेड, हेटेड, फेट, ये बन जाता है फेटेड। अब है डा वॉइस्ड। जब डा साउंड बोली जाती है ईडी डा में बदल जाता है। और ध्यान रखना है जो वर्ब एंडिंग विद ई है तो उनका ई यही यूज होता है, अलग से आपको दूसरा ई नहीं लगाना। तो ईडी के लिए इसी ई का इस्तेमाल करोगे, यूज करोगे। जैसे यूज में ई ऑलरेडी है तो सिर्फ डा लगाओगे और पढ़ोगे यूज्ड, डा बोला जाएगा। लव्ड, कवर्ड, हॉवर्ड, फॉलोड, कॉल्ड, तो डा साउंड आपने ये पढ़ी। और इसमें ईडी लगा, कईयों में ईडी लगा, कई जगह डा लगा, तो ये डा साउंड ही बनी। अब ईडी की टा साउंड कब बनती है? तो ऐसे में जो वर्ब्स एंड अप होते हैं SH से, शा साउंड से, चा साउंड से, का साउंड, प और फा साउंड से, GH की भी फा साउंड अगर निकलती है। और ये 6 साउंड है हमारी, शा, च, क, प। एग्जाम्पल्स, वॉश्ड, वॉश्ड नहीं बोलेंगे, वॉश के साथ आप ईडी ऐड करोगे तो ये वॉश्ड, वॉच्ड, चा और टा मर्ज हो जाएंगे बिल्कुल साउंड्स। वॉच्ड, कुक्ड, हुक्ड, हेल्प्ड, लाफ्ड, कफ्ड,
तो प्यारे विद्यार्थियों, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये तीनों साउंड्स आपको डा साउंड और इड साउंड और टा साउंड ये बिल्कुल समझ आ गई होंगी। और फिर किसी और दिन कोई और वीडियो लेके आऊँगा। टिल देन हैव ए नाइस डे। थैंक यू।